दोस्तो एक्सल में आप सभी को cells concatenate करने तो आते होंगे जिसके लिए हम end का sign या फिर concatenate formula यूज़ करते हैं बट अगर हमें concatenate करने के साथ साथ line break भी करना हो तो ये कैसे होगा यहां आप देखिए यहां पे मेरे पास है name, email, phone, stay and pin code मुझे ये सारे cell concatenate करने हैं combine करने एक साथ बट line break के साथ जैसा मैंने यहां पे कर रखा है यहां पे name आप देखोगे सबसे उपर है उसके बाद जो email है वो नीचे वाली line में है और phone नीचे वाली line में है इस तरह से ये सारे cell यहां पे concatenate हैं बट line break के साथ तो यह दो तरह से होगो दोस्तो formulas हैं काफी important है interesting है और बहुत काम की चीज़ है आपको जरूर सीखनी चाहिए अगर आपको यह आता है तो वीडियो skip कर दीजे दोस्तो नहीं आता तो छोटा सा वीडियो पूरा देखिए end तक मैं आने वाले वीडियो आपको regularly मिलते रहें तो इसके लिए दोस्तो हम यहां पे यूज करेंगे end sign का end text join function का यहां पे जो हम text join function यूज करने वाले हैं वो बहुत ही powerful और super fast है तो आप पूरा वीडियो देखिए end तक चलिए मैं अब आपको बताता हूँ कैसे करने हैं यहां प हमें यह सारे cell merge करने हैं, concatenate करने हैं बट line break के साथ तो equal करके पहला cell कर लिए select फिर यहां पे end का sign हम लगाएंगे और अब यहां पे line break automatic करने के लिए हमें एक और formula लगाना पड़ेगा जिसका नाम है care bracket लगाएंगे और इस bracket के अंदर लखेंगे 10, care, care की bracket में 10, यह care formula जो भी number हमने इसमें दिया है ना, उस पे जो character होगा वो return करेगा, अब 10 number पे जो character होता है वो होता है line break का, तो यहां पे यह automatic line break return करेगा, ठीक है दोस्तों, तो पहले यह वाला cell लिया हमने फिर care और यह bracket के अंदर 10 number इसमें लिख दिया, उसके बाद यहां पे फिर से end का sign लग लिखेंगे ताकि यहां पे यह line break कर दे, फिर दुबारा end का sign लगाएंगे और अगला cell हम ले लेंगे, यह वाला ले लिया मैंने, फिर end का sign लगा के यहां पे हम care का formula दुबारा से लेखेंगे, जहां जहां आपको line break चाहिए न, वहां वहां आपने यह care का formula टाइप कर दे फिर से end का sign लगाएंगे हम यहां पे, end का sign लगाके और यह वाला still ले लिया, फिर से end का sign लगाके care दुबारा से bracket में 10, bracket बंद, और यहां पे उपर आप देख सकते हो, फिर से end का formula लगाएंगे और last वाला cell दे दिया, बस enter कर दीजिए, formula complete है, अभी यह आपको ऐसे दिख किया है, care formula ने, तो यह इस तरह से आपका आज हैगा, इसको पकड़ के आप नीचे ड्रैक कर लीजिए, तो यह सभी का आज हैगा, यह देखे दोस्तों, हो गया ना काम, अब यहां थोड़ा से हमें लंबा पड़ा, क्योंकि formula काफी लंबा हो गया, हमने end का sign बार बार लग अब या तो आप ऐसे कर लीजिए, अगर आपके पास excel का 2019 version है, तो आप इस formula को use ना कीजिए, end formula को, अगर आप बहुत सारे cells को concatenate कर रहे हो, तो उसके लिए एक super fast formula है, जिसका ना में text join, वो कैसे लगाएंगे, आप देखिए, तो मैं यहीं पे लगा देता हूं, इनको delete क ठीक है ना, इनको मैंने कर दिया delete, और यहाँ पे मैं लगाऊंगा text join formula, equal text join, bracket open, अब यहाँ पे सबसे पहले है delimiter, delimiter में हम करेंगे क्या care का formula type कर देंगे, जो यहाँ पे line break return करेगा, ठीक है, कॉमा लगाएंगे, अब यहाँ पे करेंगे true select, कॉमा लगाएंगे, और range एक ही बार में दे देंगे, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक सारी range एक बार में select कर दी, bracket बंद करके enter कर दीजिए, काम हो गया, अब यहाँ आपने एक काम करना है, आप यहाँ इस row separator पे double click कर दीजिए, तो अपने आप row की height auto fit हो जाएगी, और आप देखिए, यहाँ पे line break करके cell merge हो गई, तो है ना यह text join formula super fast, बार बार आपको end sign लगाने की जुरूत नहीं है, अगर आपके पास बहुत सारे cells हैं, तो आप text join function का use कीजिए दोस्तो, बट यह आपको cable excel 2019 और above version में ही मिल सकता है, इस से पहले versions में यह नहीं मिलेगा आपको, ठीक है दोस्तो, तो उमीद गरता हूँ यह वीडियो आपके काम आएगा, आपने कुछ नया सीखा होगा इस वीडियो से, और वीडियो चलागा तो like, share, comment करना बिलकुल ना भूले दोस्तो, और आगे आने वाले वीडियो के लिए आप हमारे चैनल दीपकीरी वर्ल्ड को जल्दी से subscribe कर लि मिलता हूँ अगरे वीडियो में, thank you दोस्तो, have a nice day, जय हेंद, वन दे मातरम, take care